Good morning to one and all. Today's topic is balanced rationing and its characteristics. And I'm aware you must be knowing what is ration. Can anyone? Many a times I just repeatedly I told about ration as a feed, which is a lot for a given animal during day of 24 hours. One word is essential, that is 24 hours. If a feed is given for 24 hours, then it can be called as ration. Okay? And what about balanced ration? Balanced ration means the ration balanced in all the way, maybe in proportion, maybe in nutrients, maybe in quality. So a balanced ration is a ration which provides the essential nutrients to the animal in such proportion. Quantity and proportion is essential for balanced ration. Otherwise, it will lead to imbalancing of ration. And if I ask anyone to you, what is the major objective of animal nutrition? Anyone? क्या है मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है एनिमल न्यूट्रिशन एज सब्जेक्ट पढ़ने का कोई ऑब्जेक्टिव है एनीवन सर जो उसका जीनोटाइप है वो ऑप्टिमम एक्सप्रेस हो सके सर जीनोटाइप ऑप्टिमम एक्सप्रेस हो सके जीनोटाइप मैक्सिमम कैसे होगा ऑप्टिमाइज कैसे होगा उसको बेस्ट एनवायरमेंटल कंडीशन के लिए सर न्यूट्रिशन पॉइंट ऑफ जो है उसमें कोई डिफिशियंसी के कारण कोई गड़बड़ ना हो जाए ओके सो मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोडक्शन के लिए सर प्रोडक्शन के लिए सो मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ एनिमल न्यूट्रिशन इज टू प्रोवाइड जितना कुछ भी पढ़ते हैं उसका एक बेसिक रीजन यही है सो दैट वी शुड बी एबल टू प्रोवाइड बैलेंस राशन टू एन एनिमल क्लियर होल थिंग्स जस्ट रिवॉल्व अराउंड वी शुड बी एबल टू प्रोवाइड बैलेंस राशन टू एन एनिमल to optimize productivity, to exploit the genetic potential whatsoever. So, balanced ration is the outcome of studying all aspects of animal nutrition. Jitna kuch bhi aap padhte hain, uske piche matra ek reason hota hai, you should be able to provide balanced ration to an animal. Okay? Jitna kuch bhi aapne padha hai, uska ek major maksad hota hai, to provide balanced ration to an economical price so that productivity can be enhanced or can be optimized at least. So therefore, this is the very much important topic. सब कुछ आप जानते हैं और एक balance ration अगर formulate नहीं कर पाया, then there is no fun of reading animal nutrition. So today class is focused on characteristics of balance ration. What should be the optimum characteristic and what should be the ideal characteristics of balance ration? A veterinarian or animal nutritionist should take in account. First one is ration should be properly balanced. And अगर इस पूरे लाइन को बताएं दैट इज बैलेंस राशन इट शुड बी बैलेंस्ड इन ऑल द वे बैलेंस इन प्रोपोर्शन बैलेंस इन क्वांटिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स इफ वी डोंट प्रोवाइड बैलेंस राशन टू एन एनिमल देन इट कैन लीड टू इम्प्रॉपर मेटाबॉलिज्म देन इट कैन लीड टू पुअर यूटिलाइजेशन ऑफ फूड व्हाट एवर यू आर गिविंग इट विल लीड टू वेस्टेज ऑफ फूड एट इनटेक लेवल एज वेल एज मेटाबॉलिज्म लेवल एज वेल एज फिजियोलॉजिकल लेवल इट लीड्स टू लेस रिप्रोडक्शन It will not optimize productivity, and finally, it will lead to uneconomical livestock production. Therefore, balanced ration should be provided to an animal to have optimum production rate. Next characteristic is ration should be palatable. Palatable means जिसको आप कहते हैं स्वादिष्ट. Ration may be balanced in all the way. Ration may be nutritious, but this is only useful. Once it is being taken by an animal, जब तक एनिमल खाएगा नहीं तब तक उसकी यूटिलिटी का कोई महत्व नहीं बनता है कि वो क्या है सो इट मस्ट बी पैलेटेबल फॉर एवरी पार्टिकुलर एनिमल और पैलेटेबिलिटी को बढ़ाने के लिए जो कुछ भी प्रयास होते हैं वो करने चाहिए सो फीड शुड बी गिवन टू एन एनिमल एंड मस्ट बी ऑफ इट्स लाइकिंग मीन्स कि इसको हम फीड ऐसा कराएं जो कि एनिमल उसको लाइक करे इविल स्मेलिंग मोल्डी मोल्डी मीन्स फंगस मस्टी स्पॉइल एंड इंफीरियर फीड्स आर अनपैलेटेबल एंड मस्ट नॉट बी गिवन टू एन एनिमल These foods should be avoided to animal, not to make it unpalatable. Also, for health point of view, in some excellent feed is not given interest. This should be improved by special preparations like addition of salt or other feed additives. Here, animal industry, animal feed industry used to provide some palatizer or some rather feed additives. Sometimes they used to have fragrance, sometimes sweetener.
in animal industry, in pellet industry, sometimes you will feel a smell like banana, sometimes vanilla, sometimes molasses. They used to add such types of feed additives so that feed intakes be ensured. So your ration should be palatable, particularly for the cattle. In case of poultry, palatability doesn't matter very much. Next one is variety of feed ingredients in the ration. This means a ration, basically a ration can't be formulated by a single feed industry, single feed ingredients. Like if you add only maize, it will provide energy, but it will not provide optimum quantity of protein or other nutrients. Therefore, there should be combinations of many feed ingredients. You must have practices like maize, soybean, rice polish, wheat bran, mineral mixture, common salt, additives. This is the reason we try to add various feed ingredients, because each and every feed ingredient has its own characteristic. Likewise, some ingredients are rich in energy, some are rich in protein. Even among protein, some are rich in lysine, some are rich in methionine, some are in arginine. Even in feed ingredients for minerals, some are rich in iron, some are rich in calcium. Therefore, if you add different feed ingredients, it increases the nutritive quality of feed ingredients. And particularly in case of protein sources, if we add vegetable protein source as well as animal protein source, then amino acid balance will be of proper or in optimum concentration. Therefore, sometimes a question is being asked, it is advisable, justify me pucha jata hai, it is advisable to add more than 2 or 3 vegetable source or animal protein source to balance the ration. These are the reason, because each and every ingredients have its own potential, own characteristic. Some are rich in methionine, some are in lysine, some are in other, and animal require all types of essential aminos. Next one is, the ration should contain adequate mineral matter. Mineral, although it's a minor quantity, but it is very essential for life, productivity, and every essential metabolic activity of animal. Therefore, the ration should contain adequate quantity of mineral matter, calcium, maybe calcium, phosphorus, or you must have studied or just I taught in detail. All major and minor minerals should be added to the ration. And this is more important in case of growing animals as well as milking animals. Growing animals, if we don't supply adequate quantity of minerals, growth will be hampered. Likewise, in case of producing animal, milk production will decrease. Sometimes dairy cow used to produce optimum quantity of milk by extracting minerals, particularly calcium, phosphorus from their bone or from data pool. But ultimately, it leads to extremely weak animal, and it may lead to any stress, repeat breeding, and other metabolic problems. And there are many reproductive problems which occurs in subsequent breeding season. So the ration should contain adequate quantity of mineral matter as well as vitamin. This fifth point is particular for ruminant animal. You know, green succulent for succulent means? Succulent means? Dry. Water holding. Water holding. Good, very good, Shalini. Green succulent, green and succulent fodder are of great importance in feeding of milch animal. In every animal, in every ruminant, green fodders are a rich source of minerals, vitamins, and even minor quantity of, you must have studied CLA, conjugated linoleic acid. If animal is fed at grass, then concentration of conjugated linoleic acid increases in milk. So there are many more ingredients present in green fodder, which is very, very beneficial for dairy cow or dairy animals. Therefore, green succulent fodder are great importance in feeding of milch animals. Green fodders not only provide nutrients, but it also provides bulk. Bulky means, you know, rumen need to be filled, otherwise it will lead to atony. Atony means dysfunction of rumen. So, green fodders also provides, because of low density, it also provides bulk so that rumen is distended. This is easily digestible. Also, this is laxative in nature. Also contains enough necessary vitamins. If, and here one question is being asked, if a pregnant animal is fed or stall fed, means they are not fed green fodder, lamb or calf may be of blind in nature. If you give a pregnant animal
केवल ड्राई फॉडर के रखते हैं और मिनरल विटामिन सप्लीमेंट नहीं देते हैं, तो जो उनका बेबी होगा, काफ होगा, किड होगा, तो हो सकता है कि वो ब्लाइंड प्रोड्यूस करे, बिकॉज ग्रीन फॉडर आर रिच सोर्स ऑफ बीटा कैरोटीन. बीटा कैरोटीन लीड्स टू प्रोडक्शन ऑफ विटामिन ए. विटामिन ए हैज ग्रेटर इम्यून इंपोर्टेंस, और अगर विटामिन ए की डिफिशियंसी होगी तो हो सकता है कि ऑफ स्प्रिंग जो प्रोड्यूस हो वो ब्लाइंड प्रोड्यूस हो. सो दीज आर सिग्निफिकेंस ऑफ ग्रीन फॉडर्स. इट कुड बी अ चैप्टर, इट कुड बी अ बुक लाइक व्हाट आर द सिग्निफिकेंस ऑफ ग्रीन फॉडर्स इन रुमिनेंट, बट यू मस्ट सप्लाई और फार्मर्स शुड सप्लाई सफिशिएंट क्वांटिटी ऑफ ग्रीन फॉडर इन डाइट ऑफ और इन राशन ऑफ ए डेयरी एनिमल और रुमिनेंट एनिमल. दे ऑल्सो एड इन एपेटाइट, यू मस्ट ऑब्जॉर्व. अगर आप सूखा भूसा देते हैं और उसके साथ थोड़ा सा ग्रीन दे देते हैं, इट इंक्रीज इनटेक. There are two kinds of green fodder, leguminous and non-leguminous. Leguminous are rich in protein, rich in calcium, rich in phosphorus, whereas non-leguminous like maize, oats are rich in carbohydrate. So you must supply sufficient green fodder to animals. The rations should be fairly bulky. Bulky means low density, and so that it can feed rumen of a ruminant. Otherwise, just add to it will lead to atony of animal, atony of human. Indigestible dietary fiber is not of great importance, but it plays in giving a feeding to fullness. Fullness means ki rumen jo aapka distended rahe, rumen ek baar agar chipak gaya chipak gaya to fir wo usko theek karna aasan nahi hota hai, aur uska fullness ya ek shape mein hona isliye zaruri hai ki rumen microbes intact rehte hain. Rumen microbes ki activity jo hai wo chalti rehti hai, aur agar ek usko full capacity mein ya usko rumen ko fill karne ke liye refuses hum nahi dete hain, तो एटोनी तो होता है, यानी कि मूवमेंट तो कम होता ही है, रूमेन माइक्रोब्स भी मरने लग जाते हैं, और रूमेन डिसफंक्शन के साथ साथ बहुत सारी समस्या होती है. इसीलिए रूमिनेंट के राशन में हम ग्रीन फॉर्डर या ड्राई फॉर्डर देके उसके हम बल्क को पूरा करते हैं. इफ द बल्क ऑफ द राशन सप्लाइड इज स्मॉल, कैटल मे फॉल विक्टिम ऑफ द डिप्रेव्ड हैबिट ऑफ ईटिंग अर्थ, रैग्स, डर्टी रिफ्रिजरेटर्स. कि बल्क को पूरा करने के लिए जस्ट लाइक इन पाय का वो बहुत सारी चीजों को इनकल्फ करना शुरू कर देते हैं. बट द सेकंड पॉइंट इज द राशन शुड नॉट बी टू बल्क, particularly for growing animals. अगर आप bulk ज्यादा बढ़ा देंगे तो density of nutrients कम हो जाएगा. Bulk is also required in case of non-ruminants, in case of poultry, in case of pig. But bulk should be of optimum in nature, so that laxative action हो, dietary fiber की required human being में भी होती है कि उतनी तो होनी चाहिए, but उससे ज्यादा अगर आप कर देते हैं, then it can lead to decrease in dilution of nutrients, and it will lead to nutritional deficiencies, diseases. So you have to balance bulkiness or bulk ka ek proportion. And this is the reason. आप आगे भी देखेंगे. In case of ruminant, you must have studied or you must have balanced ration. Roughages and concentrate ratio कितना होना चाहिए? Anyone? Roughages और concentrate का ratio कितना होना चाहिए? 2:1. ये बेटा 2:1 means. मतलब 2/3 part roughage और 1/3 part concentrate. मतलब 66 and 33. Rather you used to say आकृति. Yes. Okay, it's okay. आप ऐसे याद रखना. आगे भी बताएंगे. Optimum ratio is 60:40. Okay, 6:4. यानी कि 6 kg अगर ठीक ही बता रहे हो 2/3 and 1/3, but 2/3 1/3 से अच्छा 6:40. लेकिन जैसे जैसे प्रोडक्टिविटी बढ़ती जाती है, वी इंक्रीज और अदर चेंज द कंसंट्रेशन और द रेशियो ऑफ, इन केस ऑफ हाई यील्डर्स यू विल सी रेशियो ऑफ रफेजेस टू कंसंट्रेट जस्ट रिवर्स, यानी कि रफेजेस जो है वो 40 होता है और कंसंट्रेट 60 हो जाता है. यूएसए में जो देखा उसमें प्रोपोर्शन यही होता है, बिकॉज दे यूज टू प्रोड्यूस 40 लीटर ऑफ मिल्क. सो रेशियो ऑफ रफेजेस एंड कंसंट्रेट शुड बी मेंटेन, सो दैट बल्क ऑफ एन राशन शुड बी मेंटेन. The ration must be properly prepared. This point tells about your feed technology. जो संजय जी ने बताया होगा कि उन्होंने जितने भी आपने feed technology के portion पढ़े होंगे, maybe chaffing, chopping, soaking, popping, every feed technology. That means ration must be properly prepared. Preparation of ration is also essential. Likewise in human being, some feeds require a special preparation to render them more digestible and palatable. Like hard grains, gram, barley, wheat. It should be cracked. इसको क्या कहते हैं? Breaking करना, जिसको आप कहते हैं दर्रा बनाना. So that mastication should be easy. और even कई बार जो kernel बोलते हैं, seed के ऊपर का part जो होता है kernel, अगर आप as such दे देते हैं, that is not digestible to animal. Therefore, you need to crack, you need to remove, or need to sometimes break the size of particle size को reduce कर देते हैं. Food fodder like dry, ज्वार, बाजरा, grain fodders of these crops should be checked. किसी भी fodder को
खास करके ड्राई को हम चॉपिंग करते हैं, चॉपिंग या चैपिंग, टुकड़े टुकड़े में काटना को क्या कहते हैं, चैपिंग और चॉपिंग। चैपिंग और चॉपिंग का क्या मतलब है, क्यों करते हैं, जस्ट टू इंक्रीज द सर्फेस एरिया ऑफ दैट पार्टिकल, सर्फेस एरिया ऑफ दैट रासन और सर्फेस एरिया ऑफ दैट फॉर्डर, सो दैट एंजाइमेटिक एक्टिविटी इंक्रीजेस। ड्राई फॉर्डर सच एज भूसा ऑफ सीरियल शुड बी मॉइस्टेंड एंड सॉफ्ट। कैन एनीवन टेल मी व्हाई ड्राई फॉर्डर लाइक राइस स्ट्रॉ और व्हीट भूसा शुड बी सोक्ड इन वाटर? और लिग्नोसेलुलोज बॉन्ड रिच पैडी और भूसा, इट विल लूज इन द बॉन्ड ऑफ लिग्नोसेलुलोज। वंस बॉन्ड ऑफ लिग्नोसेलुलोज विल बी लूज इन, देन यूटिलाइजेशन ऑफ सेलुलोज विल बी इंप्रूव। ओके, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग जो शालिनी या कृति ने बताया, राइस स्ट्रॉ और व्हीट भूसा कंटेंट्स हाई कंसेंट्रेशन ऑफ ऑक्सलेट, ऑक्सलिक एसिड, एंड ऑक्सलेट बाइंड्स विथ कैल्शियम, दैट इज चिलेशन with calcium leads to calcium oxalate, और वो calcium के absorption को कम कर देता है। अरे 10 minute only, wait पूरा हो ही नहीं पाएगा। Okay, sir फिर से add कर सकते हैं, हमारा next class 11:40 से है। अच्छा जब ये ठीक है, it's good। अगर एक बारी ऑफ हो जाएगा तो मैं फिर से इनवाइट कर लूंगा। ओके, अभी चलते हैं जहां तक है, ठीक है। तो मैं अभी बात कर रहा था कि ड्राई फॉर्डर को अगर हम सोक करते हैं तो दो एडवांटेजेस हैं। वन, लिग्नोसेलुलोज बॉन्ड ब्रेक होगा, ब्रेक तो नहीं होता, लूजिंग हो जाती है और डाइजेशन ऑफ सेलुलोज बढ़ जाता है। अनदर थिंग कि जब वाटर सोक करते हैं तो ऑक्सलेट आयन जो है वो डिजॉल्व हो जाता है, सोल्युबल वाटर सोल्युबल होता है, तो कैल्शियम यूटिलाइजेशन में हेल्प हो जाती है। That's why it is practiced to soak bhusa or any dry refuses overnight or for few hours so that it increases the digestibility of that dry fodder. एक और example आपने सुना होगा जो गांव से आते हैं, soaking of sir cellulose का, sir ये जो losing है उसका, वो तो sir water insoluble होता है खुद ही, puffing हो जाती है, पूरा का पूरा तो होता नहीं है। आप लूजनिंग ऑफ बॉन्ड होता है, बॉन्ड तो यहाँ बाहर में ब्रेक होगा ही नहीं, वो तो फिर जो फंगस है अंदर में जाके फंगस उस बॉन्ड को ब्रेक करता है ना, ये आउटसाइड रूमिन नहीं होगा। अब जब लूजनिंग हो जाती है तो वो आसान हो जाता है फंगस को उस पर हाइफा को पेनिट्रेट करना, समझे आप, आसान हो जाता है ये। बाहर तो वो बॉन्ड ब्रेक हो ही नहीं सकता है, कोई एंजाइमेटिक एक्सचेंज होता ही नहीं है बाहर में, इवन जो मेमेलियन के पास कोई एंजाइम नहीं है कि लिग्नोसेलुलोज बॉन्ड को ब्रेक कर सके, ये तो माइक्रोबियल एंजाइम ही उसको ब्रेक कर पाता है, लेकिन एक फेलिसिटेशन यानी थोड़ा सा हेल्प कर देता है, क्लियर हो गया। और उसको अगर बॉन्ड को ब्रेक करना है तो हम इंफ्रा रेट पास करते हैं, एक प्रोजेक्ट था यहाँ भी देखा मैंने, और वो सेलुलोज पे और जितने भी राइस स्ट्रॉ होते हैं उस पर रे पास करते हैं, उस लिग्नोसेलुलोज बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, गामा रेज पास करते हैं, ठीक है। एक और पॉइंट है, सोकिंग ऑफ फीड्स लाइक मोर पैलेटेबल, एमओसी समझते हो, एमओसी क्या कहते हैं, मस्टर्ड वाइल केक, मस्टर्ड वाइल केक, मस्टर्ड वाइल केक कंटेंट्स कौन सा इंट्रिंसिक फैक्टर होता है उसमें, मस्टर्ड वाइल केक, रैपसीड, रैपसीड ठीक है, रैपसीड, इट कंटेंट्स ग्लूकोसिनोलेट्स लिखा हुआ है, एंड ग्लूकोसिनेज लीड्स टू ग्वाइटर, वो आयोडीन अपटेक को कम कर देता है, तो आयोडीन अपटेक को कम करेगा तो क्या होगा, ग्वाइटर हो जाएगा। लेकिन गांव में देखा होगा आपने क्या करते हैं कि सरसों को खली को रात में किसी बर्तन में भिंगो देते हैं, रात भर वो फूलने देते हैं सूप में, जब वो सोकिंग हो जाता है तो ग्लूकोसिनोलेट्स का जो कंसंट्रेशन है मस्टर्ड ऑयल केक में कम हो जाता है। दिस इज द रीजन व्हाई दे यूज टू सोक मस्टर्ड ऑयल केक ओवरनाइट। तो इससे दो आपके रीजनिंग समझ में आ गए कि व्हाई मस्टर्ड ऑयल केक शुड बी सोक्ड।
तो इससे एक पैलेटेबिलिटी बढ़ जाती है, दूसरा इसके जो ग्लूकोसिनोलेट्स हैं या अदर और मेनी फीड टेक्नोलॉजी का पूरा चैप्टर है जो यहाँ पे आपको एप्लीकेबल होगा। व्हाई एक क्वेश्चन हो सकता है कि व्हाई फीड टेक्नोलॉजी शुड बी ऑप्टेड फॉर बैलेंसिंग राशि। क्लियर है? नेक्स्ट वन इज मेंटेन रेगुलरिटी इन फीडिंग। बैबकॉक की थ्योरी और आपने पढ़ी होगी, एनिमल्स आर क्रिएचर ऑफ हैबिट्स एंड गेट सम मच यूज्ड रूटीन दैट मार्क चेंजेस मे लीड टू रेस्टलेसनेस। एक टाइमिंग होती है हर एक एनिमल की, हर एक ह्यूमन बीइंग की, एक एनिमल क्रिएचर की, कि यू शुड मेंटेन टाइमिंग इन फीडिंग, बिकॉज कि एनिमल सिस्टम ऑप्ट कर लेता है कि जिस समय फीड होगा उसी समय डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है एक्सक्रीट होने शुरू हो जाते हैं, सीक्रेट होने शुरू हो जाते हैं। सो देयरफॉर यू शुड मेंटेन रेगुलरिटी इन फीडिंग, अदरवाइज इट विल लीड्स टू डिक्रीज इन प्रोडक्शन। इम्बैलेंसिंग के साथ साथ अगर आपने रेगुलरिटी इन फीडिंग या टाइमिंग का मेंटेनेंस नहीं किया तो समटाइम्स इट विल लीड टू इनडाइजेशन, समटाइम्स पुअर डाइजेशन, समटाइम्स ब्लोट, एंड सर्टेनली इट विल लीड्स टू डिक्रीज इन प्रोडक्टिविटी। एज द फीडिंग आवर अप्रोचेस देयर ग्रैनुलर सीक्रेशन बिकम्स एक्टिव इन एंटीसिपेशन ऑफ द मील। ये एक नेचुरल इंस्टिंक्ट होता है किसी भी एनिमल बीइंग का। उसी तरह इरेगुलरिटी मीट मिल्किंग एंड फीडिंग, ध्यान रखना कि कई बार गाँव में सुना होगा कि मिल्किंग के समय अगर मिल्किंग नहीं हुआ तो फिर गाय दूध नहीं देती है। तो एक ये जो हार्मोनल चेंजेस और एंजाइमेटिक चेंजेस होते हैं, वो डायरोनल चेंजेस कह लो या एक एडप्टेशन होता है, उसको हमें मेंटेन करना चाहिए। तो देयर शुड बी रेगुलरिटी इन फीडिंग। लिबरल फीडिंग, लिबरल जिसको कि आप एड लिबिटम फीडिंग भी कहते हैं, प्रोवाइड राशन इन प्लेंटी विथ ऑल द रिक्वायरमेंट विच आर नेसेसरी। देयर आर टू टर्म्स, वन इज रिक्वायरमेंट, अनदर इज अलायंसेस। You must have heard in feeding a standard, if you add something in addition to requirement, something in exact requirement, then it can be called as allowances. Because animals, sometimes it leads to wastage, therefore you should add some allowances, 10%, 20%, up to 25%. But it should not be mistaken with overfeeding. Overfeeding ka matlab hua ki jitni jarurat hai usse zyada khilana, aur allowances ka matlab kya hota hai ki jitni jarurat hai wo pura ho. क्योंकि हो सकता है कि 10% आपको 1 kg प्रोटीन चाहिए, अगर 1 kg प्रोटीन दिया तो हो सकता है कि 200 ग्राम जो प्रोटीन वो बाहर कहीं छूट जाए या वेस्टेज हो जाए, तो एनिमल को 800 ग्राम ही प्रोटीन मिलेगा। तो 1 kg प्रोटीन इनटेक हो, इसीलिए 1.25 kg हम प्रोटीन देते हैं, सो दैट कि वो 1 kg इनटेक हो जाए। तो लिबरल फीडिंग शुड बी प्रैक्टिस्ड। इंडिविजुअल फीडिंग, दो तरह की फीडिंग होती है, पढ़ा होगा, वन इज इंडिविजुअल फीडिंग, अनदर इज ग्रुप फीडिंग। There are advantages and disadvantages of animal individual feeding and group feeding. But productive animals should be fed individually so that their requirement could be met. क्योंकि अगर आप balanced feeding के लिए अगर herd में देते हैं तो हो सकता है कि जिसकी productivity कम हो वो ज़्यादा खा ले, जिसकी productivity high हो वो कम खाए, तो अदर तो आपका rationing का जो problem है वो बना ही रह जाएगा, balanced ration पूरा नहीं होगा। Therefore, individual feeding ensures adequate supply of nutrients to livestock. लेकिन इसके disadvantages हैं, this is labor intensive. इसीलिए मैं दिखाऊंगा अगर वहाँ आया तो फिर वीडियो में, इसको कहते हैं TMR, Total Mixed Ration Machine. They used to एक ही साथ एक मशीन होती है और वो उससे एक डिजिटली वो प्रेस कर देते हैं कि किस एनिमल के लिए कितना जाना है, और वो उतना का उतना एक जैसे क्या बोलो जेसीबी जैसा होता है ना, एक ऊपर जैसा होता है, तो इस एनिमल के सामने उतना सा फीड वो गिरा देते हैं, या फिर ट्रैक्टर के सहारे जैसे समझो ऐसा ही होता है। तो इंडिविजुअल फीडिंग के साथ ये है कि थोड़ा लेबर इंटेंसिव होता है, लेकिन अगर मैकेनाइजेशन कर देंगे तो इंडिविजुअल फीडिंग जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, बिकॉज एडिक्वेट सप्लाई ऑफ न्यूट्रिशन विल बी सप्लाई टू द इंडिविजुअल एनिमल। नेक्स्ट वन इज अवॉइड सडन चेंज इन द राशन। कभी भी इन एनिमल एनी एनिमल यू कैन से और एनी लिविंग ऑर्गेनिज्म, कोई भी, जैसे सपोज करिए कि आप वेजिटेरियन हैं, आपको नॉनवेज बनाने की कोई कोशिश करे, या आपका जो डाइटरी हैबिट है उसको दूसरे दिन हम चेंज कर देते हैं, तो डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंसेस शुरू हो जाते हैं, बिकॉज आवर सिस्टम एनिमल सिस्टम ऑप्ट कर लेता है अपने आप को फॉर दैट पर्टिकुलर फीड। लगातार आप जो फीड खा रहे होते हैं, फीड एनिमल को दे रहे होते हैं, उसके हिसाब से एंजाइमेटिक एक्टिविटी अपने आप को ऑप्टिमाइज कर लेता है, अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। तो जैसे ही आप चेंज करते हैं तो इतनी जल्दी एंजाइमेटिक एक्शन जो है वो चेंज नहीं होता है। देयरफॉर इट इज सजेस्टेड सडन चेंज शुड नॉट बी पार्टिकुलरली इन केस ऑफ रूमिनेंट, बिकॉज इन केस ऑफ रूमिनेंट, नॉन रूमिनेंट और रूमिनेंट में फर्क देखेंगे तो नॉन रूमिनेंट में तो क्या हुआ, एक ही जगह चेंज लाने हैं, दैट इज ऊन डाइजेस्टिव सिस्टम या ऊन एंजाइमेटिक सिस्टम,
बट इन केस ऑफ रूमिनेंट यू हैव टू चेंज एनिमल हैव टू टेक चेंज इन एट टू प्लेसेस वन इन माइक्रोबियल इकोसिस्टम अनदर इन ओन एंजाइमेटिक सिस्टम इंटेस्टाइन में स्मॉल इंटेस्टाइन में तो खुद का उनका एंजाइम्स होता है ना बट इन केस ऑफ रूमिनेंट रूमिन में जो रूमिन माइक्रोब्स होते हैं उसकी पॉपुलेशन डाइट के हिसाब से चेंज होती है और उस चेंज होने में थोड़ा सा समय लगता है देयरफॉर अवॉइड सडन चेंजेस इन द राशन अगर आपने जल्दी जल्दी राशन चेंज किया तो एनिमल उस हिसाब से ऑप्ट नहीं कर पाता है एंड दिस इज द रीजन बताया जाता है आपने यूरिया फीडिंग में बताया था नेवर एवर फीड यूरिया सडनली स्लो इंट्रोडक्शन इज नीडेड क्योंकि उसके हिसाब से एनिमल के रूमेन माइक्रोब्स जो है अपने आप को ऑप्ट करेंगे इकोनॉमी इन लेबर एंड कॉस्ट ये ध्यान में हमेशा रखना चाहिए इकोनॉमिक इफिशियंसी इज नीडेड और उसका एक बेसिक प्रिंसिपल है कि इकोनॉमिक तभी होगा राशन जब आप लोकली अवेलेबल फीड इंग्रेडिएंट को यूज करेंगे लाइक इन यूएसए यहाँ सोयाबीन बहुत ज्यादा होता है तो इसलिए सोयाबीन यूज करते हैं हमारे यहाँ सोयाबीन ज्यादा नहीं होता है मस्टर्ड सरसों की खल्ली होती है तीसी की खल्ली होती है और सारी चीजें होती है जैसे यहाँ पे राइस स्ट्रॉ नहीं होता है तो वो क्या करते हैं साइलेज बनाते हैं मेज का साइलेज बनाते हैं हमारे यहाँ राइस स्ट्रॉ होता है तो राइस स्ट्रॉ को फीड कराते हैं तो लोकली अवेलेबल फीड इंग्रेडिएंट्स को हमें यूज करना चाहिए सो दैट राशन शुड